हाय गाइस। अभी ना इनबॉक्स में मुझे एक भाई ने मैसेज किया और उन्होंने मुझे कहा कि सर आपकी नजर में कौन मंजन सेलर है और कौन मंजन सेलर नहीं है। क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है, आई वुड लव टू गिव यू द आंसर भाई। बेसिकली मंजन सेलर वो नहीं है जो शख्स आपको अपने ऑफिस में बुला के अपनी टीम के साथ बिठा के आपको ट्रेनिंग देता है, आपको गाइड करता है और वो सब सिखाता है जो वो खुद कर रहे हैं। और जो शख्स आपको अपनी वेबसाइट की सब्सक्रिप्शन सेल करे, आपको रिकॉर्डेड वीडियो सेल करे, आपको सोशल मीडिया का डाटा सेल करे, वो 110% मंजन सेलर है। अच्छा बताएं, गेस करें इस टाइम तारीख में सबसे बड़ा मंजन सेलर कौन है, गेस करें। नहीं नहीं, आप गलत सोच रहे हैं यार, वो दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे अभी भी शाहिद अनवर है। गलत समझ रहे हैं आप।